smart training AI में बैच the last thing we discussed I guess is modules, maybe codes. Let's see. Choices, debit card, pre-generated pins, NPR choice, random. Okay, fine. This was the last thing. Okay, so in random, I guess up to random things are clear to you all. Okay, so yes, sir. You gave us a definition for the random dot sample and random dot choice. Accordingly, we generated the 15 or 16 digit card numbers. So, till there, according to that, yeah. Yes, sir. We use the same concept in the yesterday's test. So eventually, I got it right. Nice. Now there are three more important terms like randint, randrange, and random in random module. The workings is like in randint, what happens? I'm writing all at once. But when we talk about randint, in randint, what happens that? Endpoint is included. Like if I write print a random dot, okay, let's say I take it as R. So someone is there. And she, if I take it as random, so in that case, rn dot randint of any particular number, someone is there named as Sonu. He is trying to log in. Let's say no option is there. Anyone Sonu? No. Which code he is trying? Just a minute, guys. Students are not there in the classroom, so it's making it difficult. March. Okay, just wait a minute. This guy is not able to join. Meeting code, what's the meeting code? Just wait a minute. Let me share him the meeting code now. WOZ. YPP. Okay, yeah, so coming back, hi Yugamshi. Now in randint, okay, so let's take the numbers there, like from 1 to 5. So randint, in endpoint is included, that means the last number, that is 5. Even if I run this, I may get the last number, 5 too. So rand range. Am I audible? Hi Yoganshi, am I audible to you? Yes, I'm audible. Okay. Now in rand range, endpoint is not included.
here, that means you will have numbers. But you are not going to get the last operands. That means from 1 to 5, you will only get numbers from 1 to 4. Any new student here? No. Yeah. Now, what is random? Here, you will get numbers in the interval of 0 to 1. Only in the interval of 0 to 1. Nothing else. We can just get rn dot random. So all these three will give you a result. What is that? So first is your randint, where you can see like from 1 to 5 you get a number 3. Next is rand range, where you get a number from 1 to 5 as 4. And that is the highest possible number what you can get in rand range between 1 to 5, okay, because 4 would be the last one. Then in random you get 0.928, and this could be anything else, like, yeah, like this, okay, any numbers could come. So this is like about random, if we talk about. Clear, both of you? Any doubts? No, no, sir. All right. Next. So next we will proceed with the times. Okay, like time needs to be calculated. So today we'll see that in the random, if we generate anything, then how duplications affect it. How there are duplications which are going to affect this. We'll see on that. Or recognizing, analyzing would be much better. Recognizing and analyzing duplications in randomness. Okay, now. For this, you'll require NumPy package. Last day also, we did some sort of things. A random we have imported, no need of that. Okay, two things. Okay, now, all right, now for having duplications, what you require? Kisi cheez ko duplicate karna hai to kya karna padta hai? Uska copy create karna padta hai? Hai na? So for creating copy, ab aisa to nahi hai ki if I want 10,000 numbers, to main 10,000 bar copy create karunga. Right? So what I require is, like, I want to create for situation, yeah, condition I see ki I want to create around 10,000 OTPs. Abhi OTP kaise create karenge? Bahut simple hai. Isse hum dekha bhi hai humne ki bhai join kar lenge. Uske baad we can go with rn dot sample. Sample mein ab OTP chahiye 4 digit. To aap rn dot randint leke fir aap ek range laga sakte ho. Usse bhi aap OTP generate kar sakte ho. फिर ये मेथड हमने सीखा है, तो ओटीपी कहाँ से आएगा आपके पास? 0 से लेके 9 तक के नंबर्स के बीच में तो आएगा ना, 0 से लेके 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो इनमें से आपको 4 डिजिट ओटीपी चाहिए, तो आप ऐसा लिख दिया और आप जनरेट कर दिए, तो एक 4 डिजिट ओटीपी आपको मिल गया. एक ब्लैंक स्ट्रिंग में आपने ज्वाइन किया सैंपल फ्रॉम अ रैंडम, एंड कहाँ से कितना सैंपल चाहिए? 4 सैंपल्स. किसमें से? इनमें से.
सिंपल है, आपको मिल गया। अब ये सेम कंसेप्ट आप लगाओगे किस पे, 10,000 OTP जनरेट करने के लिए, तो पॉसिबिलिटी है कि नहीं कि यही सेम कोड दोबारा आ सकता है ना? पॉसिबिलिटी तो है क्योंकि ये रैंडम है, कोई ऐसा उसमें एल्गोरिदम तो लगा नहीं है कि यही मतलब डुप्लीकेशंस नहीं होते हैं। कि अगर मैं अगर ऐसा बोल रहा हूँ कि फॉर आई इन रेंज ऑफ 1 to 10, ये मेरे पास रेंज है, ठीक है, मैंने ले लिया एक नंबर का लिस्ट, अब मैंने कह दिया ये लिस्ट ये रेंज है मेरा, तो एनएल डॉट अपेंड क्या करना है, अपेंड एन आर एन डॉट रैंड इंट ऑफ 1 to 10, मतलब 1 से लेकर 10 के बीच में एनएल में अपेंड करो, कितनी बार अपेंड करो, जैसे मैंने कह दिया 100 बार, 100 टाइम्स, तो एनएल को इफ आई लुक तो एनएल में 100 एलिमेंट्स होंगे, तो पॉसिबिलिटी है कि नहीं कि एलिमेंट्स रिपीट होंगे? देखो एलिमेंट्स रिपीट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, होंगे ही ना, क्योंकि वी हैव ओनली 10 नंबर्स और हमको आउटकम कितने चाहिए, 100, तो रिपीटेशंस तो होंगे। तो सेम हेयर, इफ वी हैव ओनली 10 नंबर्स और आउटकम 4 है यहाँ, सेम ऐसे अभी मैं 10,000 करूँगा तो क्या पॉसिबिलिटी नहीं है कि सेम कोड्स रिपीट होंगे? यस गाइस, एनी डाउट्स देयर? सो हियर व्हाट डज अपेंड मीन? अपेंड इज समथिंग लाइक, एक लिस्ट है ये, लेट्स से ये लिस्ट है, ये लिस्ट हो गया 1 2 3 4 5, list of numbers consisting of 1 2 3 4 5. Now I want to add 6 to it, so I can use dot append 6. So if this is a name of a list, let's say L, I can write ki L mein I want to add 6, so L dot append 6. If I check my L, I'll get 6 there also. So okay. Append is nothing but a method of how you can add an element to a list. Now this was a blank list. NL dot append means every time a new number will be added to us. I don't have to add it manually. Okay. Okay. Yeah. Now, okay. So let's create generating 10,000 OTPs. Okay. And sorry. And calculating the time. Hi Usman, am I audible to you? Generating and calculating the time. So, what will require here is a code list. Okay, and ये तो है ही हमारे पास. We will use this numpy and date time. So, code list create होके इसके बाद now we'll use our start time. तो हमारा start time क्या होगा? dt dot date time dot अभी का recent time. इसके बाद what we'll do is we'll apply loop. For i in range of 10,000, code में we need to append something. क्या append करना है हमको? सेम ये हमें अपेंड करना है, एक बार अपेंड हो जाएगा तो वी नीड टू क्रिएट सी डी ए आर दैट इज एन एरे, तो एनपी डॉट एरे ऑफ कोड कोड हो जाएगा, है ना? पर एक बार ये भी हो गया तो हमने तो क्या करना है, स्टॉप कर देना है, ठीक है? उसके बाद टाइम कैलकुलेटेड, टोटल टाइम कितना लग गया अपने को, स्टॉप माइनस स्टार्ट, ये अपना कोड रन हो गया। अब हम चेक कर सकते हैं कि हमारा टाइम कितना लगा, तो
तो हमको टाइम लगा 0 hour 0 minute 0 second 0.30449, मतलब कुछ 3 lakhs microseconds. तो 3 lakh microseconds में या 0.3 seconds में, आप बोलो 0.3 seconds में आपने क्या किया, 10,000 codes generate किया, है ना? Yes. तो codes को एक बार check करते हैं. तो हमने जो एरे बना लिया उसको चेक कर लेते, सी डी ए आर. हमारा सी डी ए आर का फर्स्ट 30 इटरेशन देख लियो. तो ये देखो पहला 30, तो पहला 300 भी देख सकते हैं इसी तरह से ऐसे. तो पॉसिबिलिटीज नहीं है कि यहाँ पे कोड्स रिपीट हुए होंगे, है ना? तो उन्हीं पॉसिबिलिटीज को चेक करना है, उन्हीं को तो कहते हैं एनालाइजिंग एंड रिकॉग्नाइजिंग आवर डुप्लीकेशन इन रैंडमनेस. भी तो रैंडम के थ्रू ही जनरेट हुआ ना, तो इनमें हमको देखना है वेयर वी आर हैविंग डुप्लीकेशंस. तो डुप्लीकेशंस अब निकालेंगे. तो डुप्लीकेशंस कैसे निकालेंगे? अब डुप्लीकेशंस का मतलब होता क्या? कॉपी. तो आपने शायद 10th में पढ़ा होगा या 11th में आपने पढ़ा होगा, सॉरी, कि सेट में कोई भी एलिमेंट्स डुप्लीकेट नहीं होते हैं, है ना? तो सबसे इजी प्रोसीजर हम ये पता लगा सकते हैं कि कितने एलिमेंट्स डुप्लीकेट हुए हैं. तो लेंथ ऑफ सी डी ए आर कितना है? 10,000. और लेंथ ऑफ सेट ऑफ सी डी ए आर कितना होगा? 4,328. मतलब 4,328 एलिमेंट्स वैसे हैं जिनका डुप्लीकेशंस नहीं है, मतलब जो कि यूनिक है. उसके बाद के बाकी जो है वो डुप्लीकेटेड है, मतलब कॉपी है किसी ना किसी का कुछ. तो 4,328 एलिमेंट्स यूनिक हैं. तो कितने डुप्लीकेटेड हैं? कुछ नहीं है, बस माइनस कर लो आप यहाँ पर. 5,672 डुप्लीकेटेड एलिमेंट्स हैं, ठीक है? अब इन 5,762 को अपने को फाइंड करना है. कैसे फाइंड करेंगे देखते हैं. तो अभी हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे np, यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे डुप्लीकेटेड एलिमेंट्स का लिस्ट. तो dpl, ठीक है? DPL में हमारे पास कितना दिया हुआ है? 5,762 दिया हुआ था, इतने एलिमेंट्स हैं. निकालते हैं तो np डॉट, हमने क्या कर दिया, a b और c नाम दे दिया. क्या तो हम नाम दे देते यूनिक एलिमेंट्स, ठीक है? फिर यूनिक एलिमेंट्स का इंडेक्स नंबर और यूनिक एलिमेंट्स का काउंट. अभी देखते हैं np डॉट यूनिक, किसका यूनिक चाहिए हमको? सी डी ए आर का. सी डी ए आर एरे है, उसका यूनिक एलिमेंट चाहिए. फिर हम देखेंगे उसमें कि रिटर्न काउंट्स, रिटर्न काउंट्स इक्वल्स टू ट्रू और रिटर्न इंडेक्स इक्वल्स टू ट्रू. अब इससे होगा क्या कि यू एन के जो है ये आपको क्या बता रहा है, देखिए. UNK बता रहा है कि ये सारे यूनिक कोड्स हैं. 0123 देखो एक लाइन से आया है ना, 23 24 25 26 27 28 29 32 34 35, जो भी जनरेट हुआ है जैसा भी. अब लाइन से जनरेट तो हुआ नहीं होगा, लेकिन यूनिक में क्या होता है, शॉर्ट होके फिर आपको यूनिकली बता रहा है. नहीं तो सी डी आर देखो 1328 है, 1358 है, 0389 है. पॉसिबिलिटीज ऐसा भी नहीं होता ना कि रैंडमनेस एकदम फ्लो में चले. तो यूनिक आपको यूनिक एलिमेंट्स बता रहा है, ठीक है? अब UNQI क्या बता रहा है देखते हैं. UNQI आपको बताएगा इंडेक्स नंबर, कि अगर हम देखें कि 2763 इंडेक्स नंबर, समझते हैं इंडेक्स नंबर पता है ना क्या होता है? अगर ये एक लिस्ट है, अगर ये DL है, एक लिस्ट ऑफ नंबर है 0 1 2 3 4, चलो 0 को हटा देते हैं, 12 कर देते हैं, ये एक लिस्ट है. तो DL में 0 एलिमेंट मतलब सबसे पहला एलिमेंट, तो DL का सबसे पहला एलिमेंट क्या है? 12 है. तो DL ऑफ 0 क्या हो गया? 12 हो गया. सेम DL ऑफ 2 क्या हो जाएगा, मतलब सेकेंड एलिमेंट, सॉरी DL का सेकेंड मतलब 2 लिखना मतलब
थर्ड एलिमेंट हुआ, तो जीरो तो ये पहला एलिमेंट है, ये दूसरा एलिमेंट और ये तीसरा एलिमेंट, तो डी एल ऑफ टू क्या हो जाएगा, टू ही आएगा। डी एल ऑफ फोर कितना होगा, फोर होगा, समझ रहे बात को। इसको मैं 13 कर दिया, 13, 14, 15, 16, 17, ऐसा कुछ। तो डी एल ऑफ फोर क्या हो गया, यहाँ पर 16 हो गया, क्योंकि 0, 1, 2, 3 और ये 4 है, समझे। इंडेक्स नंबर क्या होता है, हाँ, यस सर। तो 0 से स्टार्ट होता है हमेशा, तो यहाँ पे क्या है, 2763, ठीक है, इनको मैं हटा दूँ, 2763 है। तो 2763 इंडेक्स नंबर है, किसका इंडेक्स नंबर है, इन सारे कोड्स का, ठीक है। तो 2763 पे क्या आता है, 0123 आता है। तो सी डी ए आर में अगर मैं देखूँ 2763 ऐसा लिख के, तो 2763 पे कौन सा कोड है, 0123, तो यही बता रहा है मैं, ठीक है। अब बचा क्या, अब देखते हैं कि यू एन क्यू सी है ना, यू एन क्यू सी का फर्स्ट है। अब ये आपको बताएगा कि एक नंबर कितनी बार प्रिंट हुआ, ये जो यूनिक नंबर है ना, यही तो डुप्लीकेट हुए होंगे, है ना। वन से लेके टेन तक अगर नंबर्स हैं, तो उनमें यूनिक नंबर क्या हो जाएंगे, अगर डुप्लीकेट हुआ है ये सारे, जैसे अभी हमने देखा था, इनका अगर यूनिकनेस देखेंगे तो यूनिकनेस क्या निकलेगा, 0 to 9 ही नंबर्स आएंगे, बाकी तो वही डुप्लीकेट हुए। तो वैसे ही इन 10,000 में से ये सारे यूनिक नंबर हैं, और बाकी इन्हीं में से सारे डुप्लीकेट हुए हैं, ओके, है ना। 0123, तो 0123 डुप्लीकेट हुआ, कितनी बार डुप्लीकेट हुआ, 5 times। 0124 कितनी बार डुप्लीकेट हुआ है, 3 times। तो ऐसे करके कोई तो नंबर्स होंगे जो कितनी कितनी बार डुप्लीकेट हुए हैं। तो हम देख लेते हैं इनको, यू एन क्यू सी को देख लेते हैं पहले। तो यू एन क्यू सी हमको क्या बता रहा है, बहुत सारे नंबर्स हैं ऐसे, क्योंकि 10,000 तक नंबर्स हैं, ढेर सारे हैं इसमें, ढेर सारे में से देखना है कि कौन सा ऐसा नंबर है जो सबसे हाईएस्ट बार रिपीट हुआ है। तो अगर हमको चेक करना है नंबर रिपीटेड फॉर द हाईएस्ट टाइम, तो उसको कैसे टेस्ट करेंगे, तो हम देखेंगे कि एनपी डॉट वेयर, तो फिर हमको थोड़ा कैलकुलेशन करना पड़ेगा कि कहां पर यू एन क्यू सी में वैल्यूज, या तो हम सबसे पहले देखेंगे कि यू एन क्यू सी का हाईएस्ट नंबर क्या है, हाईएस्ट वैल्यू क्या आ रहा है, तो चेक कर लेते हैं डॉट मैक्स निकाल के, हाईएस्ट पॉसिबिलिटी 9 दिखा रहा है, ठीक है। तो यू एन क्यू सी में कहां कहां 9 है, तो ये बता रहा है कि एक ही ऐसा जगह है जहां पे 9 बार कोई नंबर डुप्लीकेट हुआ, 1606। तो आसान है अब निकालना, तो बी में हम जाके, सॉरी यू एन क्यू आई मतलब यूनिक इंडेक्स में जाके हम चेक कर सकते हैं कि 1606 पे क्या है, तो ये बताता 76, एक सेकंड, 9 एलिमेंट्स बताया ना 1606 पे, अच्छा सॉरी, तो ये 9 times 1606 है ना। तो वी कैन अगेन सर्च कि एन पी डॉट वेयर एन पी 1606 है ना, तो यू एन क्यू आई ऑफ 1606 क्या दिया है, 76 दिया गया। अच्छा, इंडेक्स नंबर है ना ये, तो 16, तो यू एन क्यू में देखेंगे ना, 3768 बता रहा है, तो सी डी ए आर ऑफ 1606, 8260। तो क्या हम देख सकते हैं कि यूनिक में, यूनिक ऑफ सी डी ए आर कहाँ कहाँ, अच्छा सॉरी एम पी डॉट वेयर, तो कहाँ कहाँ सी डी ए आर किसके इक्वल है, 8260, तो दिखा रहा है 4 times है, तो ये तो गलत आया हमसे। यू एन क्यू 3768, ये 9 times आ गया, सही आया था उस वक्त। तो यू एन क्यू ऑफ 1606 आपको क्या आया, 3768। आपने क्या किया, देखा आपने 9 times आपको आंसर कहाँ मिल रहा, 1606 में, तो आपने यूनिक नंबर में डाला और यूनिक नंबर में देखा
कि 1606 भाई क्या है, तो आपको पता चला 3768 ओटीपी जो है ये 9 टाइम्स प्रिंट हुआ है। तो 3768 पूरे सीडीएआर में कहाँ कहाँ है, ये सारे इंडेक्स नंबर है जहाँ पे 3, मतलब 76 नंबर पे आया, फिर 817, फिर 1266, फिर 3646, फिर 49, इन सारे इंडेक्स पोजिशन पर ये है ना। अगर देखना है तो उसको कैसे देख सकते हैं, लूप लगा के, ये एक लिस्ट है, इस लिस्ट को कॉपी कर लिया, निकल गया ना हमको, तो हमको तो आंसर मिल गया। या हम क्या कर सकते हैं, इनको हमको क्या करना है, लिस्ट में लाना है। तो क्या करेंगे, ऐसा लिखेंगे कि हमारा आंसर होगा 3768 पिन है ना, तो OTP underscore of 3768 कहाँ कहाँ आया चेक करते हैं। तो ये हो जाएगा एक लिस्ट ऑफ ऑल दीज नंबर्स, तो इसको चेक कर ले, OTP underscore of 3768 कैसा आ रहा है, नहीं ये तो एरे का लिस्ट बन जाएगा ना, ऐसा तो दिक्कत हो जाएगा, तो आप ऐसे निकाल लीजिए, ऐसा कॉपी, या तो टपल हो गया है, हाँ टपल हो गया है, ठीक है चलो, तो इसको ऐसे ही ले लेते हैं, कॉपी करना ही बेटर है, टपल से फिर आप लिस्ट में कन्वर्ट करेंगे तो प्रॉब्लम है, ये ठीक है, इसको इक्वल करके एक लिस्ट दे दें, ठीक है। तो OTP 37 अगर एक लिस्ट हो गया, तो अब मुझे अगर देखना है कि इन सब पे क्या आ रहा है, सही रिजल्ट्स आए कि नहीं आए, तो फॉर आई इन OTP 3768 आपको प्रिंट क्या करना है, आई का वैल्यू, तो क्या आ रहा है ये, अरे सॉरी आई का नहीं, पहले प्रिंट करना CDAR ऑफ आई प्रिंट करना है, तो CDAR ऑफ आई मतलब CDAR ऑफ दैट पर्टिकुलर इंडेक्स नंबर, तो एक बार 76 आएगा, एक बार 817 आएगा, फिर 1266 आएगा, ऐसे सो ऑन, एवरी पर्टिकुलर नंबर विल बी कमिंग ऑन राइट, सो यू विल बी गेटिंग ऑल द रिजल्ट्स, सो एवरी पॉसिबल रिजल्ट्स ऑफ 3768 इज गिविंग यू दैट इन ऑल दीज पर्टिकुलर इंडेक्स नंबर यू आर हैविंग द सेम आउटकम, दैट मीन्स दैट वॉज करेक्ट। समझ में आया हाउ यू कैन फाइंड डुप्लीकेशन, तो ये सारे डुप्लीकेटेड कोड हैं। सो कैन यू लाइक दिस सम अप लाइक brief it out like one more time, how did you do this from which cell number, like 2627, which cell number you say, so where you you took out the time, then you made, yes sir, from here duplications, where it's written duplications from here, yeah here, okay, so what we did here is we find out the length of particular CDAR is nothing but an array of the codes, okay? Yeah. We took the length of that CDAR and then we calculated the set of the length of that CDAR, okay? Yeah. And then what we created is like three different variables. It could be A, B, C, X, Y, Z. What I did is I made it like unique elements, then index mm-hmm. number of unique elements, and then count of that unique elements. Okay. So np.unique of that particular array, रिटर्न काउंट्स इक्वल्स ट्रू एंड रिटर्न इंडेक्स इक्वल्स ट्रू, इनको ट्रू लिखने से क्या होगा कि हमको एग्जैक्ट वैल्यूज पता चलेंगे, फॉल्स लिखेंगे तो पैरामीटर्स है बेसिकली ये जो आपको ट्रू फॉल्स बताना पड़ता है, बाय डिफॉल्ट नहीं होते ट्रू, ठीक है। तो अभी यूनिक के फर्स्ट 10 ऑकरेंस हमको पता चला कि ये सारे नंबर्स हैं, यूनिक आई मतलब जो कि यूनिक इंडेक्स है, तो इन सारे नंबर्स का ये सब इंडेक्स नंबर है, ठीक है, और उनके पर्टिकुलर काउंट्स ये सारे हैं। जैसे मैं इनको उनके पर्टिकुलर काउंट, जैसे ये 9143 है, सॉरी ये 0135 है, तो 0135 9143 में है और सिर्फ एक ही बार रिपीट हुआ है बस, इसी तरह से सारे एलिमेंट्स हैं। तो जिनका जिनका एलिमेंट नंबर है, तो अभी हम देख लिए कि भाई सबसे मैक्सिमम क्या है, हमने मैक्सिमम निकाला,
तुमको पता चला नाइन था, तो नाइन हमने सर्च किया कि एनपी डॉट वेयर की यूनिक काउंट्स में से सर्च करेंगे ना, यहाँ पे देखेंगे कि सबसे हाईएस्ट नंबर कहाँ आ रहा है, हाईएस्ट नंबर इसमें नाइन आया तो कहाँ पर है वो सर्च किए, तो पता चला कि एरे ऑफ 1606 ये है पता, उसका एड्रेस 1606 पे सबसे हाईएस्ट ऑकरेंस आया। तो व्हाट वी डिड देन, तो हमने ये जो यूनिक सेट है हमारा, यूनिक एलिमेंट्स का जो हमारा एरे आया यू एन क्यू में, तो यू एन क्यू में हमने देखा कि 1606 पे क्या है, तो इसने बताया 3768। हमने चेक कर लिया कि एन पी डॉट वेयर इन सी डी ए आर में इस एरे में कहाँ पे 3768 है, तो ये बताता है कि ये ऐसे 10 जगह हैं, तो उस 10 जगह को हमने प्रिंट किया तो पता चला सब में 3768 ही है। ओके ठीक है, तो इस तरह से कोड्स हमने पता कर लिया। सर या कोई डाउट है पूछो। 3768 10 जगह पे कैसे, हर जगह पे कैसे, ये 10 जगह पे कैसे एक ही नंबर ऐसे हो गया, एड्रेस वैल्यू और कैसे? नहीं नहीं देखो हुआ ये कि हमारे पास बेसिकली देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, कितने डिजिट्स हैं, 9 डिजिट्स हैं, ठीक है, है ना, 9 डिजिट्स हैं। अब मैंने बोला कि मुझे एक 4 डिजिट पिन बनाना है इन 9 डिजिट से, तो एक पिन चाहिए तो कोई भी पिन आ सकता है। अभी मैंने कहा ऐसे मुझे 10,000 पिन चाहिए, ठीक है, ओके, है ना। अब एक नहीं तो प्रैक्टिकल एग्जांपल बताते हैं, ठीक है, एक बॉल में तुम्हारे सामने मैंने बोलो कि कुछ चिट्स डाल दिए, ठीक है, तुमको बोला रैंडमली कोई भी चिट उठाओ, तुमने निकाला, तो पॉसिबल है कि नहीं कि एक ही चिट तुम दो बार निकालोगे? हाँ, है ना, पॉसिबिलिटी है ना। अब उसमें मान लो चिट सिर्फ 16 है या उसमें 9 चिट है, और सामने मेरे सामने ऑलमोस्ट बोल दो कि 50 स्टूडेंट्स हैं, तो 50 स्टूडेंट्स में से पॉसिबिलिटी है कि नहीं कि कोई भी आके सेम चिट निकाल सकता है? हाँ सर, है ना, वही तो यहाँ पे हो रहा है ना, 9 नंबर्स हैं आपके पास, आपको 10,000 बार उसमें से पिन बनाने बोला जा रहा है उन्हीं में से, तो पॉसिबिलिटी है कि रिपीट होगा, क्योंकि कोई ऑर्डर तो है नहीं, चिट निकालते तो कोई ऑर्डर फॉलो होता है क्या? नहीं है ना, एक बार आया उसके बाद शफल हो जाता है ना। चलो देखो एक और एग्जांपल दिखाते हैं, ये मेरे पास 4 वर्ड है मान लो, ये मेरे पास 4 वर्ड है डब्ल्यू ओ आर डी, अब इनमें से मुझे या ये अल्फ़ाबेट्स हैं ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे ए बी सी डी एफ, हाँ, अब ये 10 वर्ड्स हैं मेरे पास, अब मैं चाहता हूँ कि इन 10 वर्ड्स में से कितने मीनिंगफुल वर्ड्स बन सकते हैं, कैसे पता लगाऊंगा, हर वर्ड्स को एक एक करके टैली तो नहीं करूँगा, है ना, ए के साथ जे को लगा के, ए के साथ आई को लगा के, तो यहाँ पे क्या करूँगा, मुझे चाहिए कि भाई 3 वर्ड्स कितने मीनिंगफुल बन सकते हैं और इसमें से कितने पॉसिबल हो सकते हैं, है ना, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ 3 लगा दिया, अब इसके बाद मुझे देखना है कि कितने पॉसिबल, कितने पॉसिबिलिटी है, मैं लूप लगाऊंगा फॉर आई इन, कुछ नहीं तो कम से कम 1000 टाइम्स लगा दूंगा लूप, तो 3 वर्ड्स ही तो हैं, फॉर आई इन दिस, अब अपेंड कर देंगे, कोई भी एक ऐसा वर्ड का लिस्ट बना दो आप, डब्ल्यू एल ले लो, प्रैक्टिकली इन सबको समझोगे तो कोड बिल्कुल ईजी लगेंगे। अब इनको क्या किया, डब्ल्यू एल डॉट अपेंड कर दिया, भाई आप रन हो और ऐड होते जाओ, अब इन्हीं 10 में से तो बनेंगे ना वर्ड्स, बाहर से तो आएंगे नहीं, और अल्फ़ाबेट्स एस क्यू आर टी तो आने नहीं वाला, तो ये रन कर दिया हमने, अभी डब्ल्यू एल को देखेंगे तो डब्ल्यू एल में सारे नंबर्स, सॉरी ये वर्ड्स होंगे, तो इनको क्या करता हूँ मैं, डब्ल्यू एल को सॉर्ट कर देता हूँ, लिस्ट है ना, सॉर्ट कर देते, एरे बना देते इनका एक छोटा सा डब्ल्यू एल ए आर आर, और इसको एक एरे, एरे में क्या थोड़ा कन्वीनियंट रहता है काम करना, तो डब्ल्यू एल हो गया, और उसके बाद में एन पी डॉट सॉर्ट भी कर दे रहे डब्ल्यू एल ए आर आर को, और उसके बाद ये रहा, तो ए बी सी देखो रिपीट हुआ कि नहीं हुआ,
एबीडी एबीडी एबीई, अब इनमें से कितने मीनिंगफुल वर्ड्स होंगे? होंगे ना कहीं तो कुछ तो मीनिंगफुल वर्ड्स होंगे। अब वो मीनिंगफुल वर्ड्स देख लेंगे। ठीक है, ये देखो बीएडी बैड बन गया मीनिंगफुल वर्ड। ऐसे ही करके आपको मीनिंगफुल वर्ड्स बन जाएंगे। कितने पॉसिबिलिटीज हैं, अब इससे ज्यादा कुछ पॉसिबिलिटी नहीं होगा, तभी तो रिपीट हो रहा है ना। रैंडमनेस में क्या होता है, एक बार जितने पॉसिबिलिटीज होते हैं कर लेते हैं, उसके बाद रिपीट होने लगता है। अब आप 10,000 चलाओ, 1,000,000 चलाओ, जितना चलाना चला लो, आपको जितने पॉसिबल वर्ड्स हैं मिल जाएंगे। अभी मुझे ए और आई से, कहाँ गया ये, हाँ ए और आई से मुझे दो पॉसिबल नंबर्स चाहिए। भाई ए और आई से क्या क्या बन सकता है, या ए आई सी, ए आई सी से कितने पॉसिबल नंबर्स बन सकते हैं, मुझे दो चाहिए। चलो मैं 1,000 बार रन करा दिया, 100 ही जाता हूँ ना, उससे ज़्यादा कहाँ जाऊँगा, कितना कर दिया, तो क्या बन सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, ए सी ए आई सी ए आई सी, इससे ज़्यादा कुछ बनेगा नहीं। समझ गए ना कहाँ से रिपीट हो रहा है ये सब? हाँ जी हाँ जी, रैंडम समझ आ गया सबको? अभी अभी किसी को डाउट है तो पूछो। ये सब कोड याद करने की नहीं, ऐसे याद नहीं करना, बिल्कुल कंसेप्ट समझ लो भाई। एक छोटा सा स्ट्रिंग है, एक ब्लैंक स्ट्रिंग है, उसमें मुझे ज्वाइन करना है, किनको ज्वाइन करना है, रैंडम में से सैंपल लेना, जिसका सैंपल लेना उसको लिखो, साइड में कॉमा डाल के डाल दो कितना सैंपल चाहिए, हो गया, रन कर दो। ठीक है, अभी ए सी आई सी इन सब का अपना अपना मीनिंग होगा। अब ऐसे ही करके दूसरे वर्ड्स ले लिए, जैसे कुछ एम के एल ले लेते हैं, तो इनमें से कुछ बनेगा मीनिंगफुल वर्ड। एम एल बन गया, मशीन लर्निंग ए आई बना था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ऐसे कुछ ले लिए। तो इसी तरह से ऐसे करके कुछ नंबर्स ले लिए, अब इनमें से दो चाहिए, तो अब देखो अब तो कुछ कुछ आएंगे बड़े बड़े। अब दो की जगह मान लो पाँच चाहिए, तो पाँच भी तो देंगे अपने को, होगा इसमें से कोई वर्ड, देखते कुछ ना कुछ तो मिलेगा मीनिंगफुल, नहीं तो होगा कुछ, लेट्स सी। ये देखो मिला टावर, ये जी होता तो गुप्ता हो जाता। चलो एक तो मिला कम से कम, अब इसमें पांच है ना, तो आप 100 times मत ही रन कराओ इसको, तो कम से कम नहीं तो 10,000 बार रन कराने पड़ेगा, तभी जाके कुछ मिलेगा है ना। अब इनमें से ऐसा ऐसा दिख रहा है, तो अभी से सारे नहीं देखेंगे, बोल देते हैं फर्स्ट 500 देखना है, तो पहला 500 में तुमको अब यहीं पे मिल जाएगा कुछ कुछ वर्ड, स्टार्टिंग में मिल जाएगा। किधर किधर आएगा ए ई, ये जो वर्ड गेम्स बनते हैं ऐसे बनते हैं, रैंडम निकाल निकाल के आते हैं, फिर आप सॉल्व करते रहो। पावर ओवर नहीं बना कि पी ओ डब्ल्यू ई आर कहीं बना होगा, शॉर्ट है कि नहीं है ये? तो पी ओ है क्या इसमें, है हाँ है, लेकिन पी ओ का ऑकरेंस पी ओ डब्ल्यू यू ई है, पी ओ डब्ल्यू, देखो पावर नहीं बना है मतलब, और इसको रन कहीं ना कहीं बना होगा, अभी तो फर्स्ट 500 ही देख रहे हैं। अच्छा फर्स्ट 500 में इतना, 10,000 में कितना बनाया होगा, चेक करते हैं 500 से 700 तक कितना है। अच्छा 500 से 700 में भी है ये सब, मतलब पावर है कहीं ना कहीं, चेक करते हैं कि इस भाई इसमें पावर बना भी है कि नहीं बना है, क्योंकि ए से लेके होगा ना, क्या क्या लिखा है मैंने, पी ओ डब्ल्यू, हाँ बनना तो चाहिए। एनपी डॉट वेयर, क्या नाम है यार इसका, डब्ल्यू एल पावर, डब्ल्यू एल ए आर आर, देखते हैं बना है कि नहीं, बना होना है अरे यार, इनवैलिड सिंटैक्स, नहीं बना है, पावर नहीं बना, ये दो चार बार ऑन रन कराते हैं इसको, बनेगा किसे नहीं, अरे आंसर ये देखो बन गया। रन तो आप रन कराओ जितने बार पॉसिबिलिटी, ऐसा थोड़ी अब बनेगा नहीं, थोड़ा देखो जब बड़ा नंबर आता है, और क्या है कि अल्फाबेट्स है तो बहुत से वर्ड्स बन सकते हैं,
तो छोटे हैं तो छोटे आउटकम्स लाओ, बड़े हैं तो बड़े आउटकम्स लाओ. कितना ही समय लगता है, 10,000 एक लाख जितना रन कराना लगाओ कितना सेकंड्स लगता है, माइक्रो सेकंड्स में तो काम हो जा रहा है, सेकंड्स भी तो नहीं जा रहे, 0.56 सेकंड्स में तो ऑलमोस्ट पता नहीं कितने मिलियंस ऑफ रिजल्ट्स आ जाएंगे. तो ये सब रैंडमनेस बहुत ही हेल्पफुल है. और उसके बाद उनको एनालाइज करना तो और इम्पोर्टेंट. एनालाइज कर लिया डुप्लीकेशंस, मतलब आप डेटा पे काम कर सकते. अभी जैसे मैं पाइथन का वर्ड ले लेता हूँ, ठीक है, चेक करते हैं पाइथन बनता है कि नहीं. ये ले लिया पी, यहाँ वाई, तो मैं पाइथन लिख ही देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, देखता हूँ एग्जैक्टली सेम बनेगा कि नहीं बनेगा. ठीक है, पांच वर्ड का तो है, अच्छा ठीक है, ए आई आर टी ई डी एफ ऐसा भी लिख दिया. रन करते, चेक करते हैं पाइथन. चेक करते हैं पाइथन बना कि नहीं. इसका लाइन 6 होगा. किसका लाइन 6 होगा? ये पाइथन के स्ट्रिंग का लाइन तो 6 होगा. अकॉर्डिंगली हमने जॉइन में दूसरा जो एट्रिब्यूट है वो 5. अरे हाँ हाँ सही बोले, 6 होगा वो तो. अरे एकदम सही, थैंक यू. रन करते हैं, ये देखो बन गया. डब्ल्यू एल ए आर आर में कितना नंबर है भाई ये? 59,553. अरे कुछ गलत दिखाया क्या? ये क्या दिखा सर? 553 है यू राइटिंग सर? 59553 है. वही मैं सोचा है कैसा आउटकम आ रहा है ना. दे देखो बन गया है. और भी कुछ कुछ वर्ड तो वाई से कितने वर्ड बने होंगे वो भी पता चल जाएगा, है ना. अब इसी में से तो निकालोगे ना. अब इसमें से आप बोलोगे भाई टी से कितने वर्ड बने, ए से कितने वर्ड हैं, है ना. अभी आपको जानना है कि ए से कितने वर्ड आए, कैसे निकालेंगे बताइए. वापस लूप लगाएंगे ना. इसमें क्या देखेंगे कि भाई फॉर आई ऑफ बी फॉर आई क्या है ये डब्ल्यू एल ए आर आर फॉर आई इन डब्ल्यू एल ए आर आर हमको क्या चाहिए? एक एलिमेंट का पहला एलिमेंट चाहिए फॉर आई इन डब्ल्यू एल एल आर और फॉर जे इन आई आई ऑफ जीरो प्रिंट जे. तो क्या आ रहा है कि क्या प्रिंट हो रहा है वो भी नहीं समझ में आ रहा. पहले प्रिंट आई करते हैं फिर प्रिंट जे करते हैं और देखते हैं क्या आ रहा है. अब ये प्रिंट होते ही रहेगा. अब ये देखते हैं, इसको बंद करते हैं कर्नल, फिर रन करते हैं. रन करते हैं देखते हैं आउटकम. हाँ तो सही तो है. एन आई आई डी ई ए में से एन आया, आर एन एफ ए पी एच में से आर आया. ठीक है समझ रहे ना, एक एक वर्ड का पहला लेटर निकाल रहे हैं. जी. अभी इनमें से ए कितनी बार आया ये चेक करना है, है ना. चलो इसको बंद करते हैं और ए आएगा तो उसको अपेंड करते हैं और फिर निकालते हैं. ऐसे डिक्शनरी बनते हैं तो बैठ के थोड़ी बनाता है ये. बड़े बड़े ऑक्सफोर्ड के डिक्शनरी आते हैं जो. चलो इसको बंद कर दिया. क्या हो गया बंद कि नहीं हुआ? हाँ हो गया. अभी यहाँ देखो आई इन डब्ल्यू ए आर हो गया. अब हमको करना क्या है कि फॉर जे इन आई इक्वल्स टू जे कर दिए. अब यहाँ चेक करेंगे, क्या चेक करेंगे कि इफ तो कैसे चेक करेंगे कि भाई इफ ये जे की वैल्यू इक्वल इक्वल्स टू अगर ए हुई तो वर्ड्स फ्रॉम ए इक्वल्स टू ब्लैंक लिस्ट. तो प्रिंट विंट नहीं करना है, चुपचाप वर्ड्स ऑफ ए को अपेंड कर देना है. किसके साथ? जे. हो गया काम खत्म.
क्या हो गया, ये नहीं आ रहा है क्या? अच्छा ये छूट गया था। इफ अगर हुआ तो करना है और एल्स नहीं हुआ तो चुपचाप कंटिन्यू करना है, बस ये हो गया। अब देखते हैं लेंथ में, देखते हैं इनका कितना आया है। और जे को अपेंड नहीं करना, आई को अपेंड करना। अरे यार वर्ड को अपेंड करना है हमको, पहला लेटर थोड़ी अपेंड करना है। कितना, अरे बाप रे 7775 वर्ड्स। तो भाई कितने टोटल निकाले थे भाई हम, 1 लाख जनरेट किया क्या? 1 लाख में से 7000 तो ऐसे ही आ गए। तो np dot array of this words of a, ओ भाई तो ये बहुत सारे आ गए हुए। अब इनमें से फिर आप सॉर्ट करते बैठ जाना, इनको सॉर्ट कर लो, इसको फिर से सॉर्ट हो जाएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, है ना? इनको ऐसे भी सॉर्ट कर सकते हैं, np dot सॉर्ट, जितना मिला उनको सॉर्ट करके निकाल सकते हैं। ये सॉर्ट करके मिल गया इतना, इतने इतने वर्ड्स बने। अभी इतने से कितने मीनिंगफुल वर्ड है और वो क्या, वो तो फिर बात की बात है ना? अपने को वैसे वर्ड्स बनाने, तो वर्ड्स तो बना लिए, ऐसे ही निकलते हैं, ठीक है? जितने भी रेपिटेशन और ये सब होते हैं, अभी मुझे ये समझ में आना चाहिए कि तुम लोग को रैंडम समझ में आ गया है। क्लियर है ना सबको? रैंडम बाद में अपने एक्सपेरिमेंट्स करते रहना घर में बैठ के, है ना? घर जितने एक्सपेरिमेंट्स करोगे उतना नया नया चीज सीख लोगे, बहुत सारी चीजें होती है रैंडम से, बहुत सारे। हाँ बोलो। So where is this place you working, like on like this thing where you running the code in? ये जुपिटर लैब है, एनाकोंडा ओपन किए, जुपिटर लैब लॉन्च कर दिया। ये सिंपल सा है, ऐसा खुलेगा सबसे पहले आपके पास, ब्लैंक रहता है एकदम, तो आप यहाँ प्लस में क्लिक करोगे तो ऐसा आएगा, नोटबुक ओपन करोगे तो खुल जाएगा बस। एंड नाउ आई हैव टू राइट, हां बस कोड लिखना है और रन करना है, सिंपल। ओके, एनाकोंडा में जुपिटर लैब? हां जुपिटर लैब, एनाकोंडा में जुपिटर लैब खोलेंगे आप और उसमें आप लोगों को मिल जाएगा, उसके बाद सिंपल, ठीक है? Sir, if I wanna see your class again, how can I do that? What? If I wanna see your class again, like if I have to repeat something, then how can I do? एक second, let me end.